सोमवार रात से सुबह 8 बजे तक हुई मूसलाधार बारिश से पूरा सिलीगुड़ी सहित आसपास के क्षेत्रों में जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। शहर और इससे सटे कई इलाके पूरी तरह से जलमग्न हो गए, जिससे लोगों को काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। स्कूलों में अर्धवार्षिक परीक्षा होने के कारण मंगलवार सुबह खासकर बच्चों को स्कूल भेजने में अभिभावकों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। शहर के बीच बह रही महानंदा नदी में जल स्तर उफान पर है। बताया जा रहा है कि सोमवार रात से मंगलवार सुबह तक सिलीगुड़ी और आसपास के क्षेत्रों में 140 मिलीमीटर बारिश हुई है। आवागमन पर भी काफी प्रभाव पड़ा है। कई ट्रेनें लेट चल रही हैं। पहाड़ी क्षेत्रों में भी पर्यटकों और चलने वाले वाहनों को सतर्कता बरतने की सलाह दी गई है।